हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर से न्यू अपडेट में आपके सामने वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों, ये जो मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये पीस पेपर कटिंग हुआ है 1 से 1.5 mm। तो दोस्तों, ऐसा पेपर कटिंग अगर जॉब मिलता है आपको तो पहले फेस करना ज़रूरी होता है। आइए आपको वीडियो के माध्यम से आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे पेपर कितना दिख रहा है और कैसे आउट घूम रहा है फेस को। तो पहले फेस क्लीन करेंगे मैनुअल में, या तो फिर